ये आदमी गाड़ी धो रहा था, तभी उसको ढेर सारे पैसे मिलते हैं और उधर माली को काम करते समय 20 लाख का चेक मिलता है और इधर रसोइया को 2 सोने के कंगन मिलते हैं। अब ये तीनों मालिक से मिलने के लिए जाते हैं और पहला आदमी पैसे वाली बात बताता है। अब रसोइया भी वो सोने के कंगन वाली बात बताता है, लेकिन माली मालिक से झूठ बोलने लगता है। अब मालिक ने कुछ ऐसा किया। लेकिन आगे देखने से पहले जो लोग अपनी माँ से प्यार करते हैं वो लोग इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव यू मोम जरूर लिखेंगे। तब मालिक इसकी तलाशी लेते हैं और चेक पकड़ा जाता है। दरअसल ये सब सामान मालिक ने ही रखा था अपने नौकरों की ईमानदारी चेक करने के लिए।